जैसा कि आज विवेक भाई तो नहीं आए हुए हैं, पर उन्हीं के लिए स्पेशली लिखा था कि दलीलें तो हमने पेश की थी उस खुदा के सामने, कि दलीलें तो हमने पेश की थी उस खुदा के सामने, उसे लाल रंग के जोड़े में हमारी दुल्हन बनते देखने की। कि दलीलें तो हमने पेश की थी उस खुदा के सामने, उसे लाल रंग के जोड़े में हमारी दुल्हन बनते देखने की, पर खुदा ने भी ये फैसला किसी रकीब के हक में सुना दिया। और आगे जैसे कि बता दी, ये जो खूबसूरत लड़कियां होती हैं ना, इन्हें हम बस देखते ही हैं। ये जो खूबसूरत लड़कियां होती हैं हम बस देखते ही हैं, बट असली जो सुकून देती है ना वो सांवली लड़कियां होती हैं। तो एक सांवली लड़की के लिए हमने लिखा है, जो कि मैं एक बुक भी लिख रहा हूँ जिसका नाम है सांवली लड़की। तो उसी में इसकी कुछ लाइनें मैं सुनाता हूँ कि यूं ही बिन जाने हमें तुम दिल धड़काया ना करो, हमारी नजरों के आगे तुम थोड़ा शर्माया ना करो, और कहते हैं कि इस दिल पर किसी का जोर नहीं होता, अपनी खुली जुल्फों में मेरे सामने आकर मुझे तड़पाया ना करो। तो आगे बढ़ते हैं कि गुमसुम से इस दुनिया में हमारी एक चांद सा चेहरा मेरे सामने आया। वो सांवली लड़की तो चांद में भी एक दाग है, तो सांवला रंग भी वैसे ही कुछ होता है, हल्का सा दाग सांवले रंग की खूबसूरती बढ़ा देता है। ऊपर से वो रात में अंधेरे में आता है, सांवली रात और चांद, मजा तो लगी होता है। तो गुमसुम से इस दुनिया में हमारी एक चांद सा चेहरा हमारे सामने आया, गालों पर तिल होठों पर मुस्कान लिए एक तूफान सा लाया। कि गुमसुम से इस दुनिया में हमारी एक चांद सा चेहरा मेरे सामने आया, और गालों पर तिल होठों पर मुस्कान लिए एक तूफान से लाया। और थोड़ी वादियां थोड़ी नदियां और ये हल्की काली घटाएं, बरसात का मौसम चल रहा है, कि थोड़ी वादियां थोड़ी नदियां और ये हल्की काली घटाएं, जैसे मानो फिर एक चेहरा हमारे दिल में एक बार फिर से कयामत लाया। तो आगे सुनिएगा कि जब से उसे देखा है हमने खुद को थोड़ा मसरूफ रखने लगे हैं हम, कि कभी छुप कर देखते हैं उसे तो कभी छुप कर उसे लिखने लगे हैं हम। कि जब से उसे देखा है हमने खुद को थोड़ा मसरूफ रखने लगे हैं हम, कभी छुप कर देखते हैं उसे तो कभी छुप कर उसे लिखने लगे हैं हम। हाँ शायद करते भी हैं हम कोशिश उसे नजरअंदाज करने की, पर सच बताऊं जब से उसका सांवला चेहरा देखा है, अपनी बातों पर अब नहीं टिकते हैं हम। और एक सुनिएगा, बहुत खूबसूरत, एक भाई साहब लास्ट टाइम आए थे, उन्हीं के लिए लिखा था, पर वो इस बार दिख नहीं रहे हैं, कि हर रोज एक अल्फाज तुम्हारे नाम की लिखूं तुम्हें चलेगा क्या, कि हर रोज एक अल्फाज तुम्हारे नाम की लिखूं तुम्हें चलेगा क्या, और उन अल्फाजों में मैं तुम्हारे लिए अपने जज्बात लिखूं तुम्हें चलेगा क्या। और बहुत दिनों बाद किसी हसीन चेहरे से राब्ता हुआ है मेरा, अब मैं कहूं तुमसे तुम छोटी सी काली बिंदी भी लगाया करो तुम्हें चलेगा क्या। और आगे सुनिएगा कि कोई लिख रहा तुम्हारे लिए कुछ तुम्हें भी ना बताए, बस ये लिखा तुम कबूल कर लेना। अब यार हिम्मत तो होती नहीं जाके बात कर लें, वो जैसे मून को हर तक आने बड़ा चक्कर लगकर काटना पड़ता है, तो गोल गोल हम अपनी बातों में ही लिखते हैं कि कोई लिख रहा तुम्हारे लिए कुछ तुम्हें भी ना बताए, बस ये लिखा तुम कबूल कर लेना। और अगर कर दी कोई खता हमने जो तुम्हें पसंद ना आई, तो अपने सांवले रंग की खूबसूरती की तरह भी हमें खूबसूरती से तुम माफ कर देना। और जैसे कि हाँ टूटे दिल शायर भी बैठे रहते हैं, तो उनके लिए लिखा है हमने कि तुम्हारी यादें कांच की टुकड़े की तरह बिखर कर हमें चुभती रही, और हम दिल में छाले लिए नंगे पांव चलते रहे, और तुम तो अपने साथ बेशक रकीबों का कारवां लेकर चल रही थी, पर मेरा क्या, मैं तो हर दिन हर पल तेरी याद में ही तो मरता रहा। और आगे सुनिएगा कि तुम चली गई तो क्या, जब ब्रेकअप के दौर की बातें हैं, कि तुम चली गई तो क्या तेरी याद तो हमारी है, अब अगर कोई ना हुआ तो सिगरेट तो हमारी है।
कि तुम चली गई तो क्या, तेरी याद तो हमारी है, अब अगर कोई ना हुआ तो कम से कम ये सिगरेट तो हमारी है, और अब बात तुम्हें भूलने की दवा के बारे में है तो मैं बता दूं तुमसे, अब बात तुम्हें भूलने की दवा के बारे में है तो मैं बता दूं तुमसे कि बंद अकेले कमरे में पड़ी वो शराब हमारी है। ये अब आखिरी सुनाता हूं कि बहुत मरता था मैं तुम्हारे लिए पर अब मैं मरूंगा नहीं, कि बहुत मरता था मैं तुम्हारे लिए पर अब मैं मरूंगा नहीं, छोड़कर हमें तुमने जो दर्द दिया वो दर्द भी सही, कि बहुत मरता था तुम्हारे लिए पर मैं मरूंगा नहीं, जो छोड़कर तुमने जो हमें दर्द दिया वो दर्द भी सही, और अब मैं तुमसे क्या ही कहूं, दिल तो मेरा हर वक्त तरसता रहता है तुम्हारे लिए, अब मैं तुमसे क्या ही कहूं, दिल तो मेरा तरसता रहता है हर वक्त तुम्हारे लिए, खुदा कसम अगर मैं मर रहा हूंगा आखिरी हाथ तुम्हारा हुआ तो मैं पकड़ूंगा नहीं। और एक और सुनिएगा कि जो गलती हुई हमसे मोहब्बत की तुमसे वो अब दोबारा होगा नहीं। वो कुछ होते हैं जो पहली मोहब्बत के बाद टूट जाते हैं, दोबारा हिम्मत नहीं होती, तो आखिरी लिखा है कि जो गलती हुई हमसे तुमसे मोहब्बत करने की वो अब दोबारा होगा नहीं, फकत अब ये दिल हमारा किसी और का होगा नहीं। और कहते हैं कि किसी लड़के की आखिरी मोहब्बत होना एक मुकम्मल इश्क होता है, कि कहते हैं कि किसी लड़के की आखिरी मोहब्बत होना एक मुकम्मल इश्क होता है, पर सुनो अब तुम गलती से भी अपनी शक्ल हमें दोबारा दिखाना नहीं। थैंक यू, थैंक यू।